हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल देसी नुस्खे। दोस्तों, मौसम बदलने के साथ साथ सबसे बड़ी समस्या हमारे सामने जो आती है वो आती है कि छोटी छोटी बीमारियां हमें अपनी चपेट में ले लेती हैं, जिस कारण हमारा इम्यून सिस्टम अगर थोड़ा सा भी वीक होता है तो वो बीमारियां आसानी से हमारे शरीर में घुस जाती हैं। इन सभी बीमारियों में खांसी का होना एक आम बात होती है या सूखी खांसी का होना बहुत ही आम बात होती है। हमारे शरीर में कोई भी परेशानी होती है तो ये बीमारियां उसे ठीक करने के लिए होती हैं, लेकिन ऐसी ही एक बीमारी है खांसी जुकाम। खांसी जुकाम एक नॉर्मल बीमारी है या नॉर्मल होने वाला मौसम के हिसाब से हमारे शरीर के अंदर कुछ बदलाव है। खांसी या सूखी खांसी जो वायु मार्ग से बलगम, धूल या धुएं को साफ करने के लिए होता है। तो ऐसे में सवाल ये भी उठता है कि सूखी खांसी का इलाज क्या है? क्या सूखी खांसी को घरेलू नुस्खों से ठीक किया जा सकता है? तो इसका जवाब हाँ है, क्योंकि कुछ एक ऐसे घरेलू नुस्खे होते हैं, कुछ ऐसे आइटम्स होते हैं हमारे किचन में अवेलेबल, अगर हम उनका इस्तेमाल करते हैं तो आसानी से हम इन बीमारी से यानी कि अपनी सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। और सूखी खांसी दोस्तों कई सारी बीमारियों का कारण भी बन जाती है अगर वो कंटिन्यू चलती रहे तो। इसके साथ साथ अगर आप जो नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसका आप यूज़ करेंगे तो सूखी खांसी को ठीक करने के लिए घरेलू नुस्खों के बारे में जो आपको दिलाएंगे सूखी खांसी से बिल्कुल इंस्टेंट रिलीफ। सूखी खांसी हो या ड्राई कफ से बचने के लिए कई आयुर्वेदिक उपचार हैं और नुस्खे मौजूद हैं जो आपको राहत दिला सकते हैं। बदलते मौसम के चलते लोगों को कई तरह की बीमारियां अपनी चपेट में ले लेती हैं, ख़ास तौर से खांसी, जुकाम और बुखार ये ज़्यादातर लोगों को सबसे ज़्यादा परेशान करती हैं। तो आइए जानते हैं कि क्या है वो घरेलू नुस्खा जिसका यूज़ करके हम अपनी खांसी से निजात पा सकते हैं। इसके लिए आपको लेनी है दोस्तों 3 चीज़ें। हो सकता है ये तीनों चीज़ें आपके घर में अवेलेबल हों। सबसे पहला है शहद, दूसरा है अदरक और तीसरा मुलैठी। अगर आपके घर में शहद और मुलैठी नहीं है तो इनको आप बाज़ार से आसानी से खरीद कर ला सकते हैं। यूज़ कैसे करना है इनको यूज़ करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि शहद और अदरक में कई औषधीय गुण होते हैं। दोनों में ही हीलिंग प्रॉपर्टी होती है और साथ ही साथ ये हमारे इम्यूनिटी को भी बूस्ट करने का काम करती हैं। आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर्स का ये मानना है कि अदरक में फ्लेगम होता है जो एंटी माइक्रोबियल गुणों से भरपूर होता है। इसके साथ साथ शहद भी डेमिल्सेंट होता है जो राहत देने वाला होता है। इनके अलावा मुलैठी खांसी को ठीक करने में मददगार होती है। खांसी से राहत के अलावा ये तीनों गले के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। सूखी खांसी से राहत के लिए आपको क्या करना है कि आपको लेना है 1 चम्मच शहद, उसमें ज़रा सा आपको अदरक कूट कर उसका जूस निकालना है और उस जूस को उस शहद में मिलाना है और उसके बाद में आप उसको पी लें। उसके कुछ देर बाद आपको मुलैठी की एक लकड़ी लेनी है और उसे अपने मुंह में रखना है और उसको चूसते रहना है। मुलैठी आपके गले को सूखने नहीं देगी और मुलैठी सूखे गले और खराश से राहत दिलाने का चमत्कारिक काम करती है। बहुत ही आसान है। आधे चम्मच या 1 चम्मच शहद में आपको थोड़ी सी 4-5 बूंद या 6 बूंद आपको अदरक के जूस की लेनी है। दोनों को मिक्स करना है, उनको पीना है और उसकी कुछ देर बाद मुलैठी की एक लकड़ी मुंह में रखकर उसको चूसते रहना है। इससे आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा, चाहे सूखी खांसी हो या बलगम के साथ में खांसी हो रही हो। इन सभी बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए ये आसान सा और बहुत ही सस्ता इलाज है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि और लोग भी सूखी खांसी से या बलगम वाली खांसी से निजात पा सकें। धन्यवाद।